पाड़ने की। उज्जैन है भाई। खिड़की में कौन बैठा है? अरे रूम मिलता है तो बता, नहीं तो यहाँ पे आता तो आ जाओ। एसी चला। बटन टिपना वहाँ से जाके बटन मिलता है। ओमकालेश्वर मंदिर हम लोग आए हुए हैं। आ जाओ, ये खड़े हो जाओ। देखा रंजन किधर किधर है? उधर उधर से संगम से वापस रिटर्न आएगा उधर। फैसिलिटी सबको बराबर है। नर्मदा नदी, नर्मदा है ना ये? ले आते गाड़ी प्रोग्राम दिया अभी नर्मदा नदी सबकी फट जाएगी। उनकी पड़ा घूम रहे सब लोग बोलेगा अरे ये लोग खुशी में गए यार, वो दिन के बाद आएगा। पकड़ पकड़ पकड़। बोले बोले ओम नमो पार्वती पते। बोलना बोलना आना आगे। नर्मदा नदी। बोले बोले महादेव महादेव महादेव। महादेव की जय, पार्वती की जय, भगवान की जय। आज ओम का महाकालेश्वर। हाय गाइस, आई एम घूमिंग पहाड़ पे महाकालेश्वर। फिनिक्स से 800 रुपए की उड़ी लेके आए और मेरे को ये कुर्ला स्टेशन में 300 का मिलता है। और मैं तो 300 बोले तो 100 रुपए बोल रहा है। शंकराचार्य। शिव जी का भी है उधर। ये सामने शिव जी का है। ये रहा शंकराचार्य का स्टैचू। शंकराचार्य। ये वोट निकालना। निकाल दिया ना? हाँ चलो।